Hello and welcome to Vela, and this is Virtual Network. This is session number 7, part 2, numerical integration. Topics to be covered are infinite sequence and series, introduction, Snell's theorem, multiple integral, introduction, Fourier theorem, integration, binomial methods, topological rule of integration. So basically, in the previous part of this particular session, we have studied about the sequence and series. हम लोगों ने sequence and series of multiple integration के बारे में पढ़ा था. Basically, एक sequence को कैसे solve करते हैं, एक sequence क्या होती है, एक series को कैसे solve करते हैं, एक series क्या होती है, और Snell's theorem कैसे help करती है एक series को solve out करने में, और multiple integration जो मेरे पास integration के अंदर more than one variable होते हैं, तो how to solve them, that we have studied in our previous class. In this particular part, we have studied about numerical codes integration. So in the very first slide, we have talked about numerical codes integration. At the very beginning, the first question arises, basically why we use these integration formulas. So in numerical analysis, the Newton codes formulas are also called Newton's codes quadrature rule or simply Newton codes rule, are a group of formulas for numerical integration, also called quadrature, based on evaluating the integration integrated at the equispaced point. देखिए, जब मुझे equispaced point के ऊपर जब integration निकालना था, तो मैंने वहाँ पे use किया numerical codes integration. So Newton codes formulas can be useful if the value of the integrand at equispaced point is given. जब मेरे पास जो integrand की value है, वो equispaced के ऊपर जब मेरे पास given होती थी, तो उसके लिए Newton codes formulas को use करते थे. If this is possible to change the point at which the integrand is evaluated, और उस point को change करना possible है, तब भी उसके लिए लोग Newton codes integration formulas को use करते थे. So on to our slide, हम इस slide पर move करते हैं. Common numerical integration scheme है, हमारे पास बहुत common numerical integration scheme है. एक हमारे पास कब यूज होता है, जब मेरे पास जो integrand की value होती है वो equispaced है, हमारे पास given होती है, तब based upon the strategy of replacing a complicated function or a tabular data with some approximating function that is easy to integrate. देखिए, इसमें क्या होता है, इसकी बेसिकली हमारे पास एक स्ट्रेटेजी है. क्या है, जब भी हमारे पास कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन है, हम उसको रिप्लेस कर देते हैं विद द फंक्शन दैट इज इजी टू इंटीग्रेट, ऐसे फंक्शन के लिए जहाँ पर हम उसको इजीली इंटीग्रेट कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल, सपोज कि हमारे पास हमें किसी फंक्शन आई को इंटीग्रेट करना है फ्रॉम देयर लिमिट कोस ए टू बी एफ एक्स इन टू डी एक्स, तो हमने उसको एक अप्रोक्सीमेशन के अंदर चेंज कर दिया सो दैट दिस फंक्शन इज इजी टू इंटीग्रेट. तो यहाँ पर हमारे पास नया फंक्शन आ गया एफ एन एक्स इन टू डी एक्स एंड लिमिट गोज ए टू बी, वी हैव एफ एन डी एक्स इज इक्वल टू ए नोट प्लस ए वन एक्स प्लस ए टू एक्स अप टू ए एन इन टू एक्स टू पावर एन. As we talked about Newton codes integration, हमने Newton codes integration में क्या पढ़ा था, हम लोगों ने इसमें डिस्कस किया था Newton codes formula can be useful in the value of integrand at equispaced. तो हमने इसमें क्या कर दिया, f एक ऐसी वैल्यू ली दैट इज equispaced. देखिए, हमने इसमें एक स्ट्रेटर्जी यूज की, वो स्ट्रेटर्जी हमारे पास क्या थी, जो भी मेरे पास कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन है उसको हम लोगों ने इजी इंटीग्रेशन में चेंज कर दिया, इजी टू इंटीग्रेट फंक्शन में चेंज कर दिया, सच दैट वो जो फंक्शंस नए बनाए हैं उसके जो मेरे पास इंटीग्रेंट है दैट आर इक्वली स्पेस्ड, वो मेरे पास कैसे होने चाहिए, इक्वली स्पेस्ड भी होने चाहिए. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, हम अपने नेक्स्ट स्लाइड पर मूव करते हैं. देखिए, हमारे पास क्या है, कॉमन न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन स्कीमा, एज यू हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दिस, और बेस्ड अपॉन द स्ट्रेटजी ऑफ रिप्लेसिंग, जैसे हम लोगों ने भी डिस्कस किया था हियर. देखिए, हम लोगों ने पिछले अपने स्लाइड में डिस्कस किया था, ये क्या है, मेरे पास एफ एन इज एनथ ऑर्डर पॉलीनोमियल, मैंने इसको एक पॉलीनोमियल के अंदर चेंज कर दिया, जो कैसा है मेरे पास
जो मेरे पास nth ऑर्डर है, जैसे मेरे पास न्यूटन्स कोर्स इंटीग्रेशन की जो डेफिनेशन थी उसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हम लोगों ने क्या करना था, इस कोई भी फंक्शन है जो मेरे पास कॉम्प्लिकेटेड है टू इंटीग्रेट, उसको हम लोग एक अप्रोक्सीमेट इंटीग्रेशन में चेंज कर देते हैं सच दैट इट इज इजी टू इंटीग्रेट, वो हमारे पास इजी टू इंटीग्रेट होना चाहिए, सो हमने इसको यहाँ पे चेंज कर दिया। दिस पर्टिकुलर साइन इंडिकेट्स द अप्रोक्सीमेशन साइन, ये जो हम लोगों ने बीच में साइन यूज किया है मेरे पास क्या है अप्रोक्सीमेशन साइन है। नेक्स्ट एज यू ऑलरेडी डिस्कस कि जब भी हमारे पास कोई भी इंटीग्रेशन टेक्निक्स होती है फर्स्टली प्लॉट द ग्राफ, अब हम इसके लिए ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखते हैं हाउ न्यूटन कोट्स इंटीग्रेशन हेल्प्स अस, वो हमें बेसिकली किस टाइप से हेल्प करते हैं। नाउ मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड, हम अपने नेक्स्ट स्लाइड पर मूव करते हैं। सो द अप्रोक्सीमेशन इज एन इंटीग्रल बाय द एरिया अंडर द फर्स्ट ऑर्डर पॉलीनोमियल सेकेंड ऑर्डर पॉलीनोमियल। देखिए हम लोगों ने क्या किया, जो हम लोगों को इसमें अप्रोक्सीमेशन लेना होता है वो क्या है मेरे पास द अप्रोक्सीमेशन ऑफ एन इंटीग्रल बाय एरिया अंडर द फर्स्ट ऑर्डर पॉलीनोमियल, जो मेरे पास फर्स्ट ऑर्डर पॉलीनोमियल है उसके अंदर कितना एरिया है, उसके बाद हम देखेंगे सेकेंड ऑर्डर के पॉलीनोमियल में हमारे पास कितना एरिया कवर होता है। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट, फिर थर्ड ऑर्डर में कितना और सो ऑन। सो मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, हमारे पास यही स्लाइड नेक्स्ट स्लाइड हमारे पास यही शो करती है द अप्रोक्सीमेशन, जो मेरे पास अप्रोक्सीमेशन है फर्स्ट ऑर्डर पॉलीनोमियल का एरिया अंडर द कर्व, ये मेरे पास रिप्रेजेंट करता है सेकंड ऑर्डर की। सो वी कैन ऑल्सो अप्रोक्सीमेटेड द इंटीग्रल बाय यूजिंग अ सीरीज ऑफ पॉलीनोमियल अप्लाइड टू पीस वाइज, अब हम देखिए यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर की निकाल ली अप्रोक्सीमेशन, ये सेकंड ऑर्डर की निकाल ली, इन द सिमिलर मैनर अब हम लोग थर्ड ऑर्डर की अप्रोक्सीमेशन निकालेंगे, फोर्थ ऑर्डर की अप टू nth ऑर्डर निकाल देंगे। सो इससे क्या होगा, वी कैन ऑल्सो अप्रोक्सीमेट द इंटीग्रल बाय यूजिंग द सीक्वेंस ऑफ पॉलीनोमियल, अब हम हर किसी का अप्रोक्सीमेशन ले लेंगे बाय यूजिंग द सीक्वेंस ऑफ पॉलीनोमियल, पॉलीनोमियल को यूज करके लाइक हमने फर्स्ट ऑर्डर का जो पॉलीनोमियल था उसके एरिया अंडर द कर्व का अप्रोक्सीमेशन निकाल लिया, सेकंड ऑर्डर का एंड थर्ड ऑर्डर का एंड सो ऑन। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट स्लाइड, हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पर मूव करते हैं। सो द अप्रोक्सीमेशन ऑफ द इंटीग्रल बाय एरिया अंडर द स्ट्रेट लाइन सेगमेंट, अब देखिए एन अप्रोक्सीमेशन ऑफ एन इंटीग्रल बाय एरिया अंडर स्ट्रेट लाइन सेगमेंट, ये मेरे पास एक स्ट्रेट लाइन सेगमेंट के अलग कैसे वो फिगर आउट हमें होगा वो रिप्रेजेंट इसमें बेसिकली हो रहा है। नेक्स्ट देखिए हम लोगों ने क्या किया, एरिया अंडर द सेगमेंट, हम लोगों ने पर्टिकुलर द अप्रोक्सीमेशन ऑफ इंटीग्रल बाय एरिया अंडर द स्ट्रेट लाइन सेगमेंट, जो हमारे पास स्ट्रेट लाइन सेगमेंट के अंदर भी कितना कितना एरिया कवर हो रहा है, हमने सबका क्या लिया है यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन निकाला है एज न्यूटन कोट्स इंटीग्रेशन सजेस्ट। न्यूटन कोट्स इंटीग्रेशन हमें क्या सजेस्ट करता था, जो मेरे पास एक पर्टिकुलर फंक्शन होता है वो मेरे पास कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन है तब हम उसको रिड्यूस कर देते हैं रिप्लेस कर देते हैं अप्रोक्सीमेट फंक्शन की तरफ, दैट इज इजी टू कैलकुलेट, जो हमारे पास इजी टू कैलकुलेट होता है। फिर हमने इसमें एरिया अंडर द ग्राफ की बात की थी, लाइक हमने क्या किया था अपने कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन को चेंज कर दिया था इन फॉर्म ऑफ पॉलीनोमियल, फिर मैंने उसका फर्स्ट ऑर्डर पॉलीनोमियल का एरिया अंडर द ग्राफ देखा था, सेकेंड ऑर्डर सिमिलर इज रिटन इन दिस पर्टिकुलर स्लाइड, एक एक फर्स्ट ऑर्डर का एरिया अंडर द ग्राफ, सेकेंड ऑर्डर का, थर्ड ऑर्डर का, इससे मेरे पास क्या होगा अप्रोक्सीमेशन काउंट होता रहेगा। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट स्लाइड्स, देखो क्लोज्ड फॉर्म इसमें हमारे पास क्या हो सकती है, क्लोज्ड फॉर्म हो सकती है और ओपन फॉर्म हो सकती है। बेसिकली क्लोज्ड फॉर्म क्या करेगा, डेटा इज एट द बिगनिंग एंड एंड ऑफ द लिमिट ऑफ द इंटीग्रेशन क्लोज्ड, जैसे हमारे पास क्लोज इंटरवल क्या सजेस्ट करता है, जिसमें हमारे पास जो हमारे पास बाउंड्री बाउंडेड वैल्यू होती है वो भी जिसमें इंक्लूड होती है। इन द सिमिलर वे क्लोज फॉर्म हमारे पास क्या रिप्रेजेंट करती है, जिसमें हमारे पास बिगनिंग का डेटा ऑफ इंटीग्रेशन एंड लास्ट का डेटा ऑफ इंटीग्रेशन जिसमें इंक्लूड होता है वो हमारे पास क्लोज्ड फॉर्म होती है। अब जब हम लोग ओपन फॉर्म की बात करते हैं तो ओपन क्या होगा, जिसमें मेरे पास जो बाउंड्री रेंज है जिसको हम लोग एक्सक्लूड कर देते हैं दैट फॉर्म द ओपन। सो इन दिस पर्टिकुलर फिगर हमने पर्टिकुलर फिगर में रिप्रेजेंट किया है, किसको रिप्रेजेंट किया है, क्लोज्ड कैसा होगा और हमारे पास बेसिकली ओपन कैसा होगा। देखिए हमारे पास ओपन में तो हमने क्या किया, जो हमारे पास लास्ट वैल्यू है हमने उनको कैलकुलेट नहीं किया, बट
सो हम लोगों ने यहाँ पे क्या कर लिया, यहाँ पे क्लोज्ड वाले में हमारे पास बाउंड्री कंडीशन को हमने इंक्लूड नहीं किया था, और जो ओपन वाला था उसमें हम लोगों ने जो मेरे पास क्लोज्ड वाला था उसमें हम लोगों ने बाउंड्री कंडीशन को इंक्लूड किया, बट वन ओपन इंटरवल की हम लोग बात करते हैं तो हमने बाउंड्री कंडीशन को एक्सक्लूड कर दिया। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, हम लोग अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड शोज द ट्रेपेजॉइडल रूल। बेसिकली वे आर ट्रेपेजॉइडल रूल यूज। सो जो ट्रेपेजॉइडल रूल होता है वो हमारे पास कहाँ यूज होता है, ये हमारे पास फॉर्मूला कहाँ से आया। सो द ट्रेपेजॉइडल रूल इज बेस्ड अपॉन न्यूटन कोट्स फॉर्मूला दैट इज वन अप्रोक्सीमेट द इंटीग्रेंट बाय एन nth ऑर्डर पॉलीनोमियल, देन द इंटीग्रल ऑफ द फंक्शन इज अप्रोक्सीमेटेड बाय द इंटीग्रल ऑफ दैट nth ऑर्डर पॉलीनोमियल। इंटीग्रेटिंग पॉलीनोमियल इज सिंपल एंड इट इज बेस्ड अपॉन कैलकुलस फॉर्मूलाज। देखिए अब मेरे पास ये क्या है, ट्रेपेजॉइडल रूल है, मेरे पास ये कहां से आया, मेरे पास न्यूटन कोट्स फॉर्मूला से ही आया है, दैट इफ वन अप्रोक्सीमेट द इंटीग्रेंट, जब मेरे पास हम लोग अप्रोक्सीमेट करते हैं इंटीग्रेंट को बाय द nth ऑर्डर पॉलीनोमियल, जब हम उसको इंटीग्रेंट को अप्रोक्सीमेट कर देते हैं बाय nth ऑर्डर, देन द इंटीग्रल ऑफ द फंक्शन इज अप्रोक्सीमेटेड बाय द इंटीग्रल ऑफ nth ऑर्डर पॉलीनोमियल। फिर हमारे पास क्या होगा, जो इंटीग्रल फंक्शन है वो अप्रोक्सीमेट होगा बाय nth ऑर्डर पॉलीनोमियल, तो हम उसको बोलते हैं कि यहाँ पर ट्रेपेजॉइडल रूल अप्लाई करते हैं। नाउ मूविंग टू अवर स्लाइड, हम अपनी स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। फर्स्ट ऑफ न्यूटन कोट्स क्लोज इंटीग्रेशन फॉर्मूला, सबसे पहली बात जो हम इसके बारे में याद रखेंगे वो क्या होगी, इट फॉलोज, ये फॉलो करवाती है न्यूटन कोट्स इंटीग्रेशन फॉर्मूला। जो न्यूटन के कोट्स क्लोज वाले, क्लोज की जब हमने बात की थी तो क्या होता था, डाटा इज ऑफ बिगनिंग एंड एंड ऑफ द लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन, जिसमें हम लोगों ने डाटा कैसे लिया था, बाउंड्री कंडीशन को भी लेके चले थे। सेकेंड पॉइंट में जब हम लोग मूव करते हैं, सेकेंड पॉइंट इज हियर कोरस्पोंड टू द केस वेयर द पॉलीनोमियल इज ऑफ फर्स्ट ऑर्डर। यहाँ पर हम लोग पहले देखते हैं कि फर्स्ट ऑर्डर पॉलीनोमियल की तरफ बात करते हैं। इफ मेरे पास आई है, जो मेरे पास एक फंक्शन है एफ एक्स, जिसकी मेरे पास लिमिट है ए टू बी, हमने उसको इंटीग्रेट करना है विद रिस्पेक्ट टू डी एक्स, तो उसकी अप्रोक्सीमेशन लगा ली हम लोगों ने। देखिए कोरस्पोंड टू द केस वेयर द पॉलीनोमियल इज फर्स्ट ऑर्डर, मैंने पॉलीनोमियल जस्ट फर्स्ट ऑर्डर का ले लिया, तो फर्स्ट ऑर्डर पॉलीनोमियल के बारे में जब बात करते हैं तो उसमें कहां तक होगा, ए नॉट और ए वन एक्स ही होगा। सो हियर दिस एफ एन कंटेन्स, जो मेरे पास एफ एन है वो कंटेन करेगा ए नॉट प्लस ए वन एक्स। सो अब हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं ग्राफिकली। सो देखिए हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, सेम अप्रोक्सीमेशन को हमने यहाँ पे लिखा और हमने इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर दिया। और स्ट्रेट लाइन कैन बी रिप्रेजेंटेड एज, तो हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन जो यहाँ से यहाँ तक गो कर रही है उसको हम लोगों ने कैसे रिप्रेजेंट किया, वो क्या होगा, मेरे पास एफ वन एक्स इज इक्वल टू एफ ऑफ ए प्लस एफ ऑफ बी माइनस एफ ऑफ ए डिवाइडेड बाय बी माइनस ए इंटू एक्स माइनस ए। तो हमने उसको यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया, यहाँ पर हम लोगों ने एफ ऑफ वन को रिप्रेजेंट किया, जो क्या होगा मेरे पास एफ ऑफ ए जैसे इसने रिप्रेजेंट किया है, और सेकंड एफ वन एक्स, तो हम लोगों ने उसको यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया इन फॉर्म ऑफ ऑन स्ट्रेट लाइन। देखिए हम लोगों की अभी स्ट्रेट लाइन की रिप्रेजेंटेशन थी, इंटीग्रेट दिस इक्वेशन, हम इस इक्वेशन को इंटीग्रेट करते हैं, रिजल्ट इन द ट्रेपेजॉइडल रूल, जो हमारे पास रिजल्ट आएगा वो हमारे पास ट्रेपेजॉइडल रूल आता है। सो अकॉर्डिंग टू ट्रेपेजॉइडल रूल, अब हमारे पास ट्रेपेजॉइडल रूल के अकॉर्डिंग क्या हो गया, इफ आई हैव अ पॉलीनोमियल ऑफ डिग्री वन ओनली, जब मेरे पास एक पॉलीनोमियल होता है ऑफ डिग्री वन ओनली, देन इट्स अप्रोक्सीमेशन कम्स टू बी माइनस ए इंटू एफ ए प्लस एफ बी डिवाइडेड बाय। Now moving to the next slide. Next slide again shows the trapezoidal rule. Next slide में हमारे पास trapezoidal rule को भी follow करती है. So I is approximate equal to b minus a f of a plus f of b divided by 2 as we have calculated. जब हमने straight line की बात की थी तो हमने अभी calculate किया था. Recall the formula of computing the area of the trapezoidal. हम उसका area कैसे निकालेंगे? So ये मेरे पास एक ट्रेपेजॉइडल है, ये मेरे पास बेस है, ये मेरे पास हाइट है,
और दिस इज ऑल्सो बेस. तो हमारे पास ट्रेपेजॉइड का हमारे पास पर्टिकुलर एरिया क्या होता है. सबसे पहले हमारे पास ट्रेपेजॉइडल होती कैसे है. ट्रेपेजॉइड वो होती है जिसमें हमारे पास टू लाइंस पैरेलल होती है, टू लाइंस अनपैरेलल होती है. तो हम उसका कैसे हम लोग एरिया निकालते हैं. सो उसका एरिया बेसिकली हमारे पास कैसे आता है. हम उसका एरिया की बात करते हैं तो हमारे पास वो होता है 1/2 मल्टीप्लाई बाय, हम 1/2 मल्टीप्लाई बाय, हम उसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे, उसके दोनों दोनों जो हमारे पास पैरेलल लाइन है उनके डिफरेंस से एंड देन मल्टीप्लाई बाय हाइट. सो हियर द कॉन्सेप्ट इज पुट अप द ट्रेपेजॉइडल इन इट्स साइड. हम लोगों ने क्या किया, इस ट्रेपेजॉइडल को ऐसे में रिप्रेजेंट कर दिया और दिस हाइट कम्स हियर एंड दिस विथ कम्स हियर. नाउ बेस कम्स टू विथ. नाउ एरर ऑफ द ट्रेपेजॉइडल. अब हमारे पास एक्चुअल में और इसमें कितना एरर है. एज यू नो द फॉर्मुलेशन ऑफ द ट्रेपेजॉइडल एंड व्हाटएवर वी हैव कैलकुलेटेड टिल नाउ व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन देम. सो नाउ वी हैव टू कैलकुलेट द एरर. तो हमारे पास बेसिकली कैसी एरर होती है वो हम लोगों को कैलकुलेट करनी है. सो ई टी रिप्रेजेंट माई एरर. सो किसके इक्वल आती है हमारे पास, दैट कम्स टू -1/2 एफ डबल डैश कैलकुलेट करते हैं तो मेरे पास जो एरर आते हैं वो कुछ स्टेप के आते हैं. दिस इंडिकेट्स दैट इज अ फंक्शन बीइंग इंटीग्रेटेड इज लीनियर द ट्रेपेजॉइडल विल बी एग्जैक्ट. अदरवाइज फॉर द सेशन विद द सेकंड एंड हायर ऑर्डर इंटीग्रेशन दैट इज विद कर्वेचर एरर कैन अकर. अ रीजनेबल एस्टिमेशन ऑफ एक्स इज द एवरेज वैल्यू ऑफ ए एंड बी. मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं. नेक्स्ट स्लाइड ऑल्सो शो जो मेरे पास नेक्स्ट स्लाइड है वो हमारे पास रिप्रेजेंट करती है वेयर द ट्रेपेजॉइडल रूल इज यूज्ड. व्हाट इज द एप्लीकेशन ऑफ द ट्रेपेजॉइडल रूल. सो देयर आर मल्टीपल एप्लीकेशन ऑफ द ट्रेपेजॉइडल रूल. फर्स्ट ऑफ ऑल इम्प्रूव द एक्यूरेसी बाय डिवाइडिंग द इंटीग्रेशन इंटरवल इनटू द नंबर ऑफ स्मॉलेस्ट सेगमेंट. जो हमारे पास एक्यूरेसी है उसको इंक्रीज कर देती है क्योंकि जो हमारे पास ओवरऑल इंटीग्रेशन इंटरवल था वो हम लोगों ने स्मॉलेस्ट सेगमेंट के अंदर डिवाइड कर लिया. अप्लाई द मेथड फॉर ईच सेगमेंट. हम लोग हर एक सेगमेंट के लिए सेम मेथड को अप्लाई कर सकते हैं. रिजल्टिंग इक्वेशन आर कॉल्ड मल्टीपल एप्लीकेशन और कंपोजिट इंटीग्रेशन फॉर्मूलाज. जो मेरे पास रिजल्टिंग इक्वेशन आती है उसको हम लोगों ने बोला दैट कम्स टू द मल्टीपल एप्लीकेशन और कंपोजिट इंटीग्रेशन फॉर्मूला. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर मूव करते हैं. नेक्स्ट स्लाइड शोज हाउ इट हेल्प. ये नेक्स्ट स्लाइड हमें शो करती है हाउ इट हेल्प. तो हियर आई वॉन्ट टू इंटीग्रेट. हम लोग यहाँ पे इंटीग्रेट करना चाहते हैं एक इंटीग्रेशन फॉर्मूला को दैट हैव अ मल्टीपल एफएक्स, जिसमें बस मल्टीपल एफएक्स होते हैं. सो इन सब एफएक्स को हम लोग सोल्व कर सकते हैं बाय यूजिंग द ट्रेपेजॉइडल रूल. तो फर्स्ट एफएक्स क्या होगा, एच इंटू एफ नोट प्लस एफ ऑफ एक्स वन डिवाइडेड बाय टू. हमने इसके अप्रोक्सीमेशन ले ली, सेकेंड हमने सेकेंड वाले के अप्रोक्सीमेशन ले ली, अप टू एन एथ के अप्रोक्सीमेशन. हमने क्या किया, हर एक इंटरवल को अप्रोक्सीमेशन में सोल्व किया. तो उससे क्या होता है, मेरे पास जो रिजल्टेंट मेरे पास जो वैल्यू आती है वो मेरे पास इजीली आ जाती है, इजीली अवेलेबल हो जाती है और मेरे पास जो सॉल्यूशन होता है हम उसको इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं. सो दिस पर्टिकुलर स्लाइड्स, इस पर्टिकुलर स्लाइड में हमारे पास उसी की मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन है. इफ आई हैव अ इंटीग्रेशन दैट इज एक्स नोट टू एक्स वन एफ ऑफ एक्स इंटू डी एक्स प्लस एक्स वन टू एक्स टू एफ ऑफ एक्स इंटू डी एक्स अप टू एफ ऑफ एफ एक्स लिमिट को एक्स एन माइनस वन टू एक्स एन टू डी एक्स. सो इसके अप्रोक्सीमेशन फर्स्ट में ट्रेपेजॉइडल रूल को लगा दिया हमने, सेकंड फंक्शन के लिए भी ट्रेपेजॉइडल रूल यूज किया, थर्ड फंक्शन के लिए भी. वेयर देयर आर एन प्लस वन इक्वल स्पेस स्पेस डेटा, जिसमें मेरे पास क्या है एन प्लस वन इक्वल स्पेस डेटा है. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, हमारी नेक्स्ट स्लाइड भी सेम हमें शो करती है, उसी को इलैबोरेट करके शो कर लिया हमने. वी कैन ग्रुप टर्म्स
have to express the general form, हमें इसी को general form में group करने के लिए, हमें इस general form में represent करने के लिए हमने terms को group by करना start कर दिया. So after grouping it comes I is equal to grouping के बाद I integration approximately comes to b minus a that is width. b minus के लिए a क्या होते हैं मेरे पास width मल्टीप्लाई बाय हमारे पास हाइट आ जाती है. एज वी नो द एरिया ऑफ द ट्रेपेजॉइडल, हमारे पास एरिया ऑफ द ट्रेपेजॉइडल क्या होता है 1/2 मल्टीप्लाई बाय विथ मल्टीप्लाई बाय हाइट. विथ क्या है मेरे पास डिफरेंस बिटवीन टू पैरेलल लाइन. सो हेयर आई इज इक्वल टू डिफरेंस बिटवीन टू पैरेलल लाइन इंटू 1/2 हेयर इज द हाइट. सो सिमिलर इज हेयर इन फॉर्म ऑफ इंटीग्रेशन while using trapezoidal rule it comes I approximately come to b minus a that is the width into f of x naught plus 2 summation I goes 1 to n minus 1 f of xi plus f of xn divided by 2n that is my average height. So it is very much closer to, हमारे पास इसको देखने से क्या लगता है, it is very much closer to area of trapezoidal rule. Now in this particular slide the average height represents the weighted average of the function value as we've already discussed. Note that the interior point are given twice the weight of the two end points. Now moving to our next slide, हम लोग अपने next slide की तरफ move करते हैं. Next slide give an example of trapezoidal rule. Next slide हमारे पास basically trapezoidal rule का एक example है. Evaluate the flowing integer using the trapezoidal rule if h is equal to 0.1. तो हम लोगों ने क्या करना है, अपने trapezoidal rule use करना है. According to trapezoidal rule, ये हमारे पास I approximately equal to b minus a into f of x naught plus summation I goes 1 to n minus 1 f of xi plus f of xn divided by 2n. So हम लोगों ने सबसे पहले h की वैल्यू निकालनी है. h किससे आता है, हमारे पास b minus a divided by n. Here b is equal to 1.6 and a is equal to 1. और n मेरे पास कितने हम लोगों ने पॉलीनोमियल तक उसको लेके जाना है. This is the graphical representation of the same example. ये मेरे पास graphical example है. हम इसको सॉल्व कर लेते हैं बाय यूजिंग द ट्रेपेजॉइडल रूल. नेक्स्ट स्लाइड शोज द सिम्पसन रूल. बेसिकली सिम्पसन रूल होता क्या है, व्हाई वी यूज द सिम्पसन रूल. सो बिफोर गोइंग टू सिम्पसन रूल आई वांट टू डिस्कस अबाउट मिड पॉइंट रूल. सो बेसिकली मिड पॉइंट रूल क्या होता है. सो इफ यू डिवाइड द इंटीग्रल, मेरे पास कोई इफ यू डिवाइड द इंटरवल ए बी इंटू एन इक्वल सब इंटरवल्स, हम जब इसको एन इक्वल सब इंटरवल में डिवाइड कर देते हैं. सपोज कीजिए मेरे पास ए टू बी है मेरे पास इंटरवल, ए को मैंने एक्स नोट ले लिया और बी को मैंने एक्स एन ले लिया, तो हम उसके बीच में सब इंटरवल बना लेते हैं सच दैट ईच इंटरवल आर ऑफ सेम लेंथ. कंडीशन क्या है मेरे पास, हर एक इंटरवल मेरे पास सेम लेंथ का है. देन ईच सब इंटरवल हैज लेंथ, मेरे पास हर किसी की लेंथ कैसे आएगी, बी माइनस ए बाय एन द मिड पॉइंट ऑफ द सब इंटरवल. जो मेरे पास मिड पॉइंट होगा दैट इज ऑल्सो कैलकुलेटेड लाइक एम आई इज इक्वल टू एक्स आई प्लस वन डिवाइडेड बाई टू, तो हम उसका मिड पॉइंट भी निकाल सकते हैं. द साइन एरिया एम एन ऑफ द, तो हम उसके बाद क्या कर सकते हैं, जो मेरे पास मिड पॉइंट है उसके अकॉर्डिंग हम इसका एरिया को फाइंड आउट कर सकते हैं. नाउ गोइंग टू अवर सिम्पसन रूल, हम अपने सिम्पसन रूल की तरफ मूव करते हैं. बेसिकली वेयर वी यूज सिम्पसन रूल. सो अभी तक जब हम लोगों ने ट्रेपेजॉइडल रूल की बात की थी तो मेरे पास कहाँ लगता था, जहाँ पर मेरे पास जो फंक्शन होता था वो मेरे पास फर्स्ट ऑर्डर पॉलीनोमियल होता था. हियर सिम्पसन रूल इज अप्लाइड वेयर द पॉलीनोमियल इज ऑफ सेकेंड ऑर्डर. जब मेरे पास पॉलीनोमियल सेकेंड ऑर्डर का होगा तो हम लोग कैसे अप्रोक्सीमेशन लेंगे, दैट्स कवर्स इन सिम्पसन रूल. वो मेरे पास कहाँ सिम्पसन रूल के अंदर कवर होता है. सो इन दिस पर्टिकुलर स्लाइड, इस पर्टिकुलर स्लाइड में भी हमारे पास सेम शोन किया गया है. देयर इज एन अनदर वे टू अप्रोक्सीमेट, मेरे पास एक अनदर वे है अप्रोक्सीमेट करने का. लाइक मेरे पास कोई फंक्शन है एफ एक्स दैट गोज ए टू बी ऑफ एफ एक्स डी एक्स. फॉर दिस रूल हम लोग पार्टीशन करेंगे ए बी इंटू ए
given number of n of equal sub intervals each of the height. इसमें हम लोग क्या पार्टीशन से भी यूज कर सकते हैं, विदाउट पार्टीशन भी कर सकते हैं, अप्रोक्सीमेशन भी लगा सकते हैं. सो हम लोगों ने उसमें पार्टीशन करके कैसे यूज करेंगे, मेरे पास कोई इंटरवल n है तो हम उसको n इक्वल्स सब इंटरवल में पार्टिसिपेट कर पार्टीशन कर देते हैं. उसके बाद हम लोग सिम्पसन रूल लगा देते हैं. सो सिम्पसन रूल मेरे पास बेसिकली क्या होता है, जहाँ पे जो उसका रिजल्ट होता है दैट कम्स टू b माइनस a डिवाइडेड बाय 3n n प्लस 4 ओर्स प्लस 2 इवन इस फॉर्म में आने लग जाता है. सो दिस पर्टिकुलर स्लाइड में हम लोग स्टार्टिंग करते हैं सिम्पसन रूल की. एज वी ऑलरेडी डिस्कस्ड, मेरे पास सिम्पसन रूल कहाँ अप्लाई होता है, जहाँ पर मेरे पास सेकंड ऑर्डर पॉलीनोमियल होता है. सो कोरस्पोंडिंग टू द केस वेयर द फंक्शन इज ऑफ सेकंड ऑर्डर पॉलीनोमियल, जहाँ पर मेरे पास फंक्शन जो होगा सेकंड ऑर्डर पॉलीनोमियल का होगा. दैट इज हेयर एफ एन इज इक्वल टू ए नो प्लस ए वन एक्स प्लस ए टू एक्स स्क्वायर. मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड, हम अपने नेक्स्ट स्लाइड पर मूव करते हैं. डिजाइन इट ए एन बी एज एक्स नोट एंड x2 and estimate f2x as a second order Lagrange's polynomial. तो हमने इसको second order Lagrange's polynomial लिया और हमने जो limit है a to b में उसको approximate कर दिया x mod 2 x2. So it comes x limit x mod 2 x2 integrate x minus x1 into x minus x2 up to divided by x naught minus x1 into x naught by x2 into f of x naught into dx. जिसको मैंने Lagrange फॉर्म से सॉल्ट आउट कर दिया. नाउ हेयर व्हाट इज दिस, ये मेरे पास क्या है, ये विथ है और व्हाट इज दिस, दिस इज माय हाइट. एज यू हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दिस, मैंने इसके बारे में पहले भी डिस्कस किया था. डेट कम्स टू, ये मेरे पास किसके इक्वल आता है, बी माइनस ए इंटू एन, मेरे पास एन कितने हैं, प्लस फोर ओड्स ओड नंबर प्लस टू इवन. इतनी जब भी मेरे पास पॉलीनोमियल है तो हम लोग क्या करेंगे, ये उसका एन कहाँ से हो रहा है, फोर इंटू ओड्स ओड पॉलीनोमियल कितने हैं, इसमें क्या आएंगे मेरे पास एफ ऑफ एक्स वन एफ ऑफ एक्स थ्री एफ ऑफ एफ फाइव और इसमें क्या आएंगे मेरे पास टू इंटू इवन पॉलीनोमियल. या सो इट कम्स, सो ये हमारे पास किस फॉर्म में आता है, I is equal to h upon 3 f of x naught plus 4 into f of x1 plus f of x2. This is the width and this is the average height. Moving to next slide, हम अपने next slide पर move करते हैं. Next slide shows the error. As we have already discussed the error in, जैसे हम लोगों ने error निकाली थी trapezoidal rule के अंदर, same error हम लोग Simpson rule के अंदर भी find out कर सकते हैं. So single application of the trapezoidal rule जो हम लोगों ने निकाला था तो मेरे पास एरर कहाँ थी, इतनी एरर आ रही थी. नाउ वी कैन कैलकुलेट द एरर इन सिम्पसन वन थर्ड रूल. सिम्पसन वन थर्ड रूल के अंदर हम लोगों ने एरर निकाली है, डेट कम्स टू वन अपॉन टू एट एट जीरो एफ फोर दिस एप्सिलॉन बी माइनस ए रेस टू द पावर फाइव. मल्टीपल एप्लीकेशन ऑफ सिम्पसन वन थर्ड रूल. नाउ क्वेश्चन अराइजेस, अब वन थर्ड रूल लोग कहाँ यूज करते हैं. सो इफ आई हैव अ फंक्शन आई इज इक्वल टू एक्स नॉट एक्स वन एफ ऑफ एक्स प्लस एक्स वन टू एक्स टू एफ एक्स, मेरे पास इस टाइप का कोई फंक्शन है, मैंने इसकी अप्रोक्सीमेशन ले ली विद रिस्पेक्ट टू सिम्पसन वन थर्ड रूल, जिसमें देखिए हम लोगों ने एज यू हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दिस, मेरे पास क्या होगा एंड पॉइंट ऐसे ही आएगा एक्स नॉट प्लस फोर इंटू मेरे पास होता है ओड्स, ओड में क्या आएंगे मेरे पास x1, x3, x5 into 2 into मेरे पास 2 into में क्या आएगा मेरे पास evens divided by 3n. So we can say एक जनरल फॉर्मूला मुझे सिम्पसन रूल के बारे में बताना है तो मैं लिख कर सकती हूँ. इसको रिमेम्बर करने के लिए बहुत अच्छा तरीका रहेगा क्या, b minus a divided by 3n into n plus 4 odds plus 2 even. तो मेरे पास किसके इक्वल होता है, सिम्पसन रूल के इक्वल होता है. वहां पर हम लोगों ने एरर निकाली दैट कम्स टू बी माइनस ए रेस टू द पावर 5 इंटू 130 एन स्क्वायर इंटू एफ रेस टू द पावर 4. सो नाउ मल्टीपल एप्लीकेशन में इट इज यूज्ड. सो एज वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड अबाउट दिस, हम लोगों ने कैलकुलेट किया था, हम लोगों ने डिस्कस भी किया था. इधर एफ ऑफ एक्स आई क्या होगा, मेरे पास ओड नंबर होंगे, मेरे पास इवन होगा, मेरे पास एंड होगा. सो द ओड पॉइंट रिप्रेजेंट द मिडल टर्म्स ऑफ ईच एप्लीकेशन. जो मेरे पास ओड होंगे वो मेरे पास हमेशा मिडल टर्म को रिप्रेजेंट करेंगे. हेंस कैरी द वेट फोर द इवन पॉइंट ऑफ द कॉमन
The event point are the common to the adjacent application and are counted twice. जो मेरे पास इवेंट पॉइंट है हम लोग उनको ट्वाइस में काउंट करके चलेंगे. हेयर देखिए हम लोगों ने बात भी की थी, जो मेरे पास ओड होते हैं उनकी वेटेज 4 रहेगी और जो मेरे पास इवेंट होगी उनकी वेट मेरे पास 2 रहेगा. दिस इज माय ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन. ये मेरे पास ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है. मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड. नेक्स्ट स्लाइड ओशो शोज द सिम्पसन 1/3 / 8 टूल. देखिए जो मेरे पास सिम्पसन 1/3 आया उसके बाद मेरे पास सिम्पसन के अनदर फॉर्म आते हैं सिम्पसन 3/8. सो मेरे पास सिम्पसन 3/8 क्या है, मेरे पास कोरेस्पॉन्ड द केस वेयर द फंक्शन इज ऑफ थर्ड ऑर्डर. अब देखिए मेरे पास सिम्पसन 1/3 में क्या होता है, जब मेरे पास पॉलीनोमियल सेकंड ऑर्डर का होता था. ट्रेपेजॉइडल रूल के अंदर जब हम लोग बात करते थे तो मेरे पास पॉलीनोमियल 1 ऑर्डर का होता था, बट सिम्पसन 3/8 कब है, जब मेरे पास जो पॉलीनोमियल है वो मेरे पास 3 ऑर्डर का है. जब हम लोगों ने बात की थी सिम्पसन 1/3 की तो हमारे पास आता था दैट कम्स टू बी माइनस ए अपॉन 3n इवन. तो हम लोग उसमें हमारे पास फॉर्मूला हमने जनरलाइज जो निकाला था डेट इज बी अपॉन ए अपॉन 3n एंड्स प्लस 4 ओड्स प्लस 2 इवन. तो यहाँ पर हमारे पास जो जनरलाइज फॉर्मूला आता है डेट इज इक्वल टू 3b माइनस ए अपॉन 8 एंड्स प्लस 3 ओड्स 3 इवन्स प्लस 1 3 एक्स्ट्रा. सो कोरस्पॉन्डिंग केस वेयर द फंक्शन इज ऑफ 3 पॉलीनोमियल, जहां भी मेरे पास फंक्शन 3 पॉलीनोमियल को होगा तो वहां पे सिम्पसन रूल लगाएंगे. इफ आई इज इक्वल टू लिमिट गोज ए टू बी एफ एक्स डी एक्स द अप्रोक्सीमेशन इज इक्वल टू लिमिट ए गोज बी एफ ऑफ 3 एक्स इंटू डी एक्स. एफ ऑफ 3 का मतलब क्या है, मेरे पास जो पॉलीनोमियल है नाउ इट इज ऑफ 3 ऑर्डर. नाउ एफ ऑफ एन इंटू एक्स कम्स टू ए नोट प्लस ए वन एक्स प्लस ए टू एक्स स्क्वायर प्लस ए थ्री एक्स क्यूब दैट आई इज अप्रोक्सीमेट इक्वल टू 3h अपॉन 8 एफ ऑफ एक्स नॉट प्लस 3 एफ ऑफ एक्स वन प्लस 3 एफ ऑफ एक्स टू प्लस 3 एफ ऑफ एक्स थ्री. नाउ इंटीग्रेशन ऑफ अनइक्वल सेगमेंट. देखिए हमने जब भी हमने इसकी बात की थी तो हम लोगों ने बात की थी इक्वल सेगमेंट की. एज वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट न्यूटन कोड्स, ये हमारे पास क्या था न्यूटन कोड्स फॉर्मूला था जिसमें हमारे पास ट्रेपेजॉइडल रूल सिम्पसन रूल आया था. तो हमारी सबसे पहली बात जो हमने उसमें डिस्कस की थी तो क्या था, वो न्यूटन कोड्स फॉर्मूला कैन बी यूजफुल इफ द वैल्यू ऑफ द इंटीग्रेंट आर इक्वली स्पेस. जब मेरे पास वो इक्वली स्पेस होते थे इक्वल सेगमेंट की बात हम लोग करते थे तब तो हम लोग न्यूटन कोड्स लगाते थे. बट वट अबाउट द अनइक्वल सेगमेंट, जब मेरे पास सेगमेंट अनइक्वल हो जाते हैं हाउ टू सोल्व दिस टाइप ऑफ सेगमेंट वी आर गोइंग टू लर्न. हम यहाँ पर वो लर्न करेंगे जब मेरे पास अनइक्वल सेगमेंट आ जाएंगे. सो दिस स्लाइड बेसिकली शोज द अनइक्वल सेगमेंट, हाउ अनइक्वल सेगमेंट रिप्रेजेंट, वो सारी बातें हम लोग पढ़ेंगे. पहले जब हम लोग ग्राफ रिप्रेजेंट करते थे तो इक्वली स्पेस भी होते थे. अब हमारे पास जो ग्राफ हमसे हम लोग जब रिप्रेजेंट करेंगे तो जो मेरे पास पॉइंट्स होंगे वो इक्वली स्पेस नहीं होंगे, प्लस जो मेरे पास सेगमेंट हम लोग नीचे जो सेगमेंट ड्रॉ करते थे वो भी मेरे पास इक्वल विथ के नहीं होंगे. सो एक्सपेरिमेंट इन द फील्ड स्टडी डेटा इज ऑफन अनइक्वल स्पेस. जितने मेरे पास एक्सपेरिमेंट होते हैं या फील्ड स्टडी जो हम लोग करते हैं वो मेरे पास जरूरी नहीं है कि वो इक्वली स्पेस होंगे, दैट कैन ऑल्सो कम अनइक्वली, वो मेरे पास अनइक्वली भी आ सकते हैं. इन द प्रीवियस इक्वेशन वी ग्रुप द टर्म एच आई ए विच रिप्रेजेंट द सेगमेंट विथ. हम देखिए हमने प्रीवियस एग्जाम्पल तो हम लोगों ने एच टर्म को रिप्रेजेंट करते थे जो मेरे पास क्या लेके चलती थी बेसिकली उसकी विथ कितनी है. एज नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट अनइक्वल सेगमेंट, जैसे अब हम लोग अनइक्वल सेगमेंट की बात कर रहे हैं. इन अनइक्वल सेगमेंट और हमारे पास अनइक्वल सेगमेंट में क्या होता है, एच की वैल्यू हमारे पास सेम नहीं होती. सो इफ आई इज इक्वल अप्रोक्सीमेट इक्वल टू बी माइनस ए एफ ऑफ एक्स नोट प्लस टू लिमिट समेशन ऑफ आई गोज वन टू एन माइनस वन एफ ऑफ एक्स ए प्लस एफ ऑफ एक्स एन डेट अप्रोक्सीमेट इक्वल टू एच इंटू एफ ऑफ एक्स नोट प्लस एफ ऑफ एक्स वन डिवाइडेड बाई टू. दिस द पर्टिकुलर फॉर्मुलेशन. बिफोर गोइंग टू दिस आई वॉन्ट टू रिप्रेजेंट द अनइक्वल सेगमेंट. सो दिस इज माई एग्जाम्पल ऑफ अनइक्वल सेगमेंट, जिसमें मेरे पास हम लोग कंसेक्यूटिव सेगमेंट ड्रॉ करेंगे वो मेरे पास अनइक्वली स्पेस्ड होंगे. तो हम लोगों ने बात की थी तो मेरे पास क्या गए सेगमेंट
इक्वली स्पेस्ड व्यू पे थे, नाउ जो मेरे पास सेगमेंट है वो अनइक्वल स्पेस्ड है। देखिए तो हमारे पास हम इसमें क्या लगाएंगे, डिफरेंट अलग डिफरेंट डिफरेंट रूल लगाएंगे। सब फर्स्ट रूल के लिए हम लोगों ने ट्रेपेज़ॉइडल रूल लगा दिया, सेकंड टू है मेरे पास जिसमें हम लोगों ने मेरे पास सेकंड ऑर्डर पॉलीनोमियल बन जाएगा जिसमें हम लोग यूज करेंगे सिम्पसन वन थर्ड रूल। और लास्ट जो थ्री है मेरे पास ए और थ्री आर इक्वली स्पेस्ड, तो हम इसमें 3/8 रूल लगा सकते हैं। सो हम लोगों ने इसको क्या किया, थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। फर्स्ट पार्ट के अंदर हम लोग यूज करेंगे फर्स्ट पॉलीनोमियल से उसको सोल्ड आउट करेंगे। सो इस फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर हम लोग क्वाड्रेंट के अंदर लगा रहे हैं ट्रेपेज़ॉइडल रूल, दीज टू क्वाड्रेंट आर द सेम लेंथ, सो वी कैन यूज 1/3 सिम्पसन रूल एंड रिमेनिंग थ्री आर ऑफ सेम लेंथ, सो देयर वी कैन यूज 3/8 रूल। सो अगेन मेरे पास एक और आ जाता है, देखिए स्लाइड में एक और पोर्शन शो हो रहा है, वो मेरे पास क्या है, अगेन एक यूनिक लेंथ का है, उसके साथ के मेरे पास कुछ और नहीं है, तो अगेन हम उसमें क्या लगा सकते हैं, ट्रेपेज़ॉइडल रूल लगा सकते हैं। सो वी शुड ऑल्सो कंसिडर अल्टरनेटली यूजिंग द हायर ऑर्डर इक्वेशन इफ यू कैन फाइंड डेटा इन कंसेक्यूटिवली इवन सेगमेंट। सो हियर इज एन एग्जाम्पल, यहाँ पर मेरे पास एक एग्जाम्पल है दैट शोज हाउ वी अप्लाई। So integrate the flowing using the trapezoidal rule with Simpson 1/3 rule and the multiple application of the trapezoidal rule with n is equal to 2 Simpson 3/8 rule, compare the result with an analytical solution। How in this particular slide कहती है कि हम इस formulation को solve करते हैं by using the different techniques, ट्रेपेज़ॉइडल रूल से, सिम्पसन 1/3 रूल से, सिम्पसन 1/3 रूल से हम कैलकुलेट करेंगे और कंपेयर करेंगे कि हमारे पास रिजल्ट क्या आएगा, और हम लोग ऑल्सो कंपेयर करेंगे कि हमारे पास एरर रेशियो कितना है। सो टुडे वी विल फाइंड अप योर सेशन हियर, दिस पर्टिकुलर पार्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर सेशन, फर्दर वी विल डिस्कस इन नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर सेशन। टिल देन हैप्पी लर्निंग, फ्री लर्निंग।